जैसे मेन स्टैंड की प्रॉब्लम है, क्या होता है खट खट आवाज़ आती है जब मेन स्टैंड से उतारो ना गाड़ी। ये हाँ ठीक है, इसका उपाय ये रबड़ लगेगी यहाँ पे। एक मिनट लेते हैं तेरे नंबर का। ठीक है, यहाँ पे पट्टी होती दिखाता हूँ, शायद दिख जाए, ये दिख रही होगी। और उसको लगाते हैं इसको, फिर आपको टोटल दिखाते हैं कैसा लगेगा। रबड़ को काट दिए हैं, ठीक है। काटने के बाद अब इसमें लगेगा ये, लो इसको लगा। वो लग के छोटा होता जाएगा। हाँ बहुत मोटा नहीं है, यहाँ पे लगेगा। हाँ लगाओ, ऊपर से वॉशर लगाओ। स्टैंड ही छोड़ दिए, उंगली में लग गया मेरे, दिख रहा है। हाथ बस नहीं जला लेना। वॉशर भी लगेगा। हाँ वॉशर लगा दो, लग गया। हाँ नट चढ़ा दो। हाँ टेक्निकल काम बहुत मेहनत भी लगती है भैया, फिर बाद में एडिट करने में और दिमाग खराब होता है। हाँ थैंक यू। वो दो बेटा, ये रिंच 13 नंबर की, ये देख सकते हैं। कट से पहले आवाज़ आ रही थी ना, और नहीं आएगी ये। ठीक है भैया, ठीक है, बढ़िया हो गया। लेकिन ये वाली जुड़ाई नहीं थी ना, कितना क्या काटना था? नहीं, ये क्या है, धीरे धीरे कट जाएगा। है ना, ये अपने शेप में आ जाएगा। जितना उसमें जाना होगा वो चला जाएगा। ज़्यादा काट देंगे तो कोई दिक्कत है। एक मिनट। हाँ वो अपने आप जितना यूज़ होगा वो कट जाएगा। क्या 2-3 बार यहाँ से सिगरेट से ही आगे लग चुकी है, इसलिए क्या ऑयल पेट्रोल का काम है इधर, इसलिए। हाँ बस भैया चलो, अभी लग गया। ठीक है, फाइनली डन।